Hello guys, Jai Janine. Welcome back to my husband channel that is Robbie Jain Mac. आज मैं आपके साथ काढ़े की रेसिपी शेयर करूंगी जो इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। जैसे नॉर्मल कोल्ड एंड कफ है अपने को, तो अपन ये काढ़े का यूज़ कर सकते हैं। इस काढ़े को बनाने के लिए अपने किचन में ही सारे इंग्रेडिएंट्स मौजूद होते हैं। सबसे पहला इंग्रेडिएंट है इसमें से तुलसी, सौंठ, इलायची, छोटी इलायची, लौंग और जैगरी, शुगर एंड काली मिर्ची। काली मिर्ची को हमने थोड़ा सा क्रश्ड कर लिया है। आप चाहो तो इलायची और लौंग को भी क्रश्ड कर सकते हो। ठीक है गाइस, अब अपन ने एक पैन में पानी रख लिया है। अब उसको उबाल रही हूँ मैं। थोड़ा सा बॉईल होगा, उसमें फिर अपन सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड कर देंगे। एंशिएंट टाइम की पहचान है इंडिया की कि काढ़े बनते ही थे पहले नॉर्मल सर्दी जुकाम के लिए। अब जैसे कि आप देख रहे हैं उबाल आने लगी है हमारे पानी में, तो अब तुलसी डाल दूंगी मैं। ये लौंग ले लिया मैंने, ये इलायची डाल दी, छोटी इलायची, ये है सौंठ। आप अदरक का यूज़ भी कर सकते हैं सौंठ की जगह। और ये है काली मिर्ची सॉरी। अब इसको थोड़ी देर तक आपको पकाना है, ताकि थोड़ी सी क्वांटिटी जब इसकी कम बचेगी तब इसको अपन छान के ले लेंगे। देखिए अब टी जैसा काफ़ी अच्छा उबाल आ चुका है, तो अब मैं इसमें जैगरी पाउडर, जो जैगरी शुगर है, वो ऐड कर दूंगी। तो ये टी की तरह अपन यूज़ कर सकते हैं। इसको गरम सिप सिप करके लेना है। हाफ वॉल्यूम देखिए इसका हो चुका है। अब इसको अपन छान लेंगे और अपने कप में लेकर इसको सिप सिप कर कर पिएंगे। लीजिए, ये आपका तैयार है इम्यूनिटी बूस्ट काढ़ा, जो कोल्ड एंड कफ के लिए क्योर करता है। अब ये है गाइस नॉर्मल अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को बूस्ट करने का काढ़ा। तो इसमें मैंने ली है सौंफ और थोड़ा सा पिंच भर नमक। देखिए गाइस, अब अपना दूसरा काढ़ा तैयार होने के लिए रेडी है। तो अब बस इसमें भी जस्ट अपन को एक उबाल लेनी है। इसको हाफ वॉल्यूम तक नहीं पकाना है, थोड़ा चाय जैसा बॉईल आ जाए और बस इसमें सौंफ ऐड कर देना है। सौंफ अपनी ऐड हो चुकी है। और जब इसको छान लेंगे फिर उसके बाद इसमें थोड़ा सा नमक आप चाहो तो मिला लेना, नहीं तो इसमें ज़रूरत नहीं होती ज़्यादा नमक की। देखिए अब ये बॉयल आ चुका है, ये अपना काढ़ा रेडी हो चुका है। सौंफ का पानी इसको बोला जाता है नॉर्मली। इसको अपन ले सकते हैं जब अपन को लूज़ मोशन है या इरिटेट सिचुएशन है अपने स्टमक में, तो अपन इसको यूज़ कर सकते हैं। ठंडा करके इसको आप ले सकते हैं, तो ये आपको बहुत हेल्प करेगा उन सिचुएशंस में। देखिए अब इसको अपन छान लेंगे और इसको ठंडा करके सिप सिप करके ले सकते हैं। आप लोग चाहो तो सिप सिप करके ले सकते हैं या फिर आप ठंडा करके ले सकते हैं। गाइस, ये है मेरी तीसरी रेसिपी, जो है अदरक की औंटी। ये मेरे हस्बैंड जब भी है ना सर्दी होती है तो मैं यही औंटी उन्हें बना कर देती हूँ, या फिर वो काढ़ा बना के देती हूँ, जो मैंने पहला रेसिपी आपसे शेयर किया था। इसमें मैंने 2 इंग्रेडिएंट्स लिए हैं, जो है अदरक जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है, और दूसरा है जैगरी शुगर। देखिए गाइस, इसको हमने सिम गैस पर रखा हुआ है। सिम वॉल्यूम ही रखना है गैस की हमें। इसके लिए मैंने फ्राई पैन ले लिया है, जैसे आप देख पा रहे होंगे। तो सबसे पहले अपन अदरक डाल देंगे, फिर इसमें ही अपन को साथ ही साथ जैगरी शुगर डाल देना है। और बस इसको स्टीयर करके जब तक ये जैगरी पिघल नहीं जाती तब तक इसको अपन को स्टीयर करते रहना है। ये रेडी है आपकी औंटी। हेलो, ये रेडी हो गई, देख लीजिए आप लोग औंटी। इसको आप सोते समय लीजिए और पानी मत पीजिए, कुछ भी नहीं पीजिए, बस इसको खाकर सो जाइए। सुबह तक आपकी सर्दी छूमंतर हो जाएगी। ये है मेरी 4th रेसिपी, जो है
सौंठ की गोली। सौंठ की गोली हर चीज़ में फ़ायदा करती है। जैसे आपको कॉन्स्टिपेशन हो रहा हो तो आप बस इसको ले लीजिए और आपका कॉन्स्टिपेशन ठीक हो जाएगा। रात में इसको लेना पड़ता है, आप ले लीजिए। उसके लिए मैंने 4 इंग्रेडिएंट लिए हुए हैं। सबसे पहला है सौंठ, जो इम्पोर्टेंट है सबसे ज़्यादा, पिंच भर सॉल्ट एंड थोड़ा सा पानी जिससे ये बाइंड हो जाए। और एक फ्राई पैन में लिया है हमने थोड़ा सा घी। अब देखते हैं, आइए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। ये देखिए घी मेरा गर्म हो रहा है, उसमें मैं सौंठ डाल दूंगी। थोड़ा सा पिंच भर सॉल्ट डाल दिया है। और इसको चम्मच से थोड़ा स्टेयर कर देंगे ताकि हल्का सा सिक जाए सौंठ, अध कच्चा सा, ज़्यादा भी नहीं सेकना, अध कच्चा सा। ये हल्का सा ही रोस्ट हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा वाटर डाल देंगे जिससे ये बाइंड हो जाए। देख लीजिए आप, ये हो चुका है। अब इसको ऑफ करके बाइंड करते रहेंगे। देखिए ये बन गई अपनी सौंठ की गोली। एंड लीजिए अब हम इसको एक बाउल में शिफ्ट कर लेते हैं ताकि और ख़राब ना हो। तो अब ये है हमारी सौंठ की गोली जो रेडी हो चुकी है। इसको आप रात में सोते वक्त ले सकते हैं। और प्लीज़ गाइस, हम सब के लिए और आप लोगों के लिए भी मैं भी प्रेयर कर रही हूँ, आप लोग भी प्रेयर कीजिए कि जल्दी से जल्दी इस कोरोना वायरस का एंड हो जाए। ये हैं सारी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए तरह तरह की रेसिपीज़। आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जिनको प्रॉब्लम्स हो तो वो देख सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं इन सारी चीज़ों का। और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे हस्बैंड के चैनल को। थैंक यू।